অনুগ্রহ করে শুনবেন 12506 કેવા આવશે ધ્યાન રાખવાનું વાંદરા નથી લઈને મોટા માણસો ખબર
रास्ता बंद था। आने वाली पैसेंजर ट्रेन 1 नंबर प्लेटफॉर्म से खुलने वाली है। कृपया अपना स्थान ग्रहण कर लीजिए। न्यू जलपाईगुड़ी जाने वाली पैसेंजर ट्रेन 1 नंबर
वो वहाँ से आती है, यहाँ से बीच में घूमती है। वो ट्रेन यहाँ 10 मिनट रुकती है, ये नहीं रुकती है।